तो हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पोल्ट्री चिक्स हो गए 17 दिन के। अभी समर का टाइम है। अपने दूसरे वाले पोल्ट्री फार्म के अंदर ही बर्ड्स सारा प्लेस किया गया था। जब पहले दिन बर्ड्स आया था चिक्स, अभी आज ही के दिन इस वाले पोल्ट्री फार्म में मॉर्निंग के टाइम में बर्ड्स को शिफ्ट किया गया। अभी बालू की रेत देख सकते हैं, एकदम फ्रेश है। तो इसमें अभी लगभग थोड़ा बहुत और बर्ड्स आज नाइट में भी शिफ्ट किया जाएगा, क्योंकि लगभग 50% बर्ड्स इसमें नहीं शिफ्ट हो पाया है। अभी काफ़ी स्पेस है इस पोल्ट्री फार्म में, और आगे का भी अपडेट आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा।